अस्सलाम वालेकुम। आपके सामने स्क्रीन के ऊपर एक मैं तस्वीर दिखा रहा हूँ। इस पिक्चर को आप अगर गौर से देखें तो इसमें आपको एक ही शेड के दो पैरामीटर्स नजर आ रहे हैं। ऊपर वाली तस्वीर के अंदर बारिश हो रही है, नमी बढ़ के 80% पे चली गई है और टेम्परेचर 29 डिग्री है, यानी टेम्परेचर कम हो गया। लेकिन जब हम हीट इंडेक्स को कैलकुलेट करते हैं तो वो 36 डिग्री पे चला गया है। बर्ड यहाँ पे खुद को कंफर्टेबल फील नहीं कर रहा। उसी शेड की दूसरी पिक्चर है कि बाहर मौसम सनी है, टेम्परेचर शेड का 31 डिग्री है लेकिन नमी कम होकर 70 पे है और हीट इंडेक्स 32 डिग्री है। 4 डिग्री का हीट इंडेक्स का फर्क है। यही वो कैलकुलेशन है जो हम नहीं करते शेड्स के अंदर। हमें लगता है कि अगर बारिश हो रही है तो हम वेंटिलेशन को कम कर देंगे, हमारा बर्ड कंफर्टेबल हो जाएगा, लेकिन हम अपने असल दुश्मन नमी को बिल्कुल नजरअंदाज करते हैं। अगस्त का महीना पोल्ट्री फार्मिंग में बहुत मुख्तलिफ किस्म के चैलेंजेस लेके आता है। अभी मुकम्मल गर्मी खत्म हुई नहीं होती, साथ में बारिशों की वजह से नमी बढ़ना शुरू हो जाती है। और जो तस्वीर मैं आपको दिखा चुका हूँ उसके मुताबिक ज्यादा नमी और कम दर्जा हरारत आपके परिंदों के लिए ज्यादा खतरनाक है, बशर्त ये कि वहां पे टेम्परेचर ज्यादा हो और नमी कम हो। आप कमर्शियल फार्मिंग कर रहे हैं, घरेलू पैमाने पे आपने परिंदे रखे हैं, आप कबूतर की या तोतों की फार्मिंग करते हैं, अगस्त के महीने में हमें नमी को देखना पड़ेगा, दर्जा हरारत को देखना पड़ेगा, हमें लिटर को गीला होने से बचाना है, फीड की स्टोरेज को बेहतर करना है, नमी के बढ़ने से बीमारियां बढ़ने के खतरात से निपटना होगा और ये तमाम चीज़ों को एक साथ मैनेज करना पड़ता है। आज की वीडियो में हम ये सीखेंगे कि अगस्त में हमने बर्ड को कैसे मैनेज करना है। अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें, घंटी के बटन को लाजमी प्रेस कीजिएगा। वीडियो पसंद आने पे आपने इसको लाइक और शेयर करना है। मुर्गियां और परिंदे अपने जिस्म की ज्यादा दर्जा हरारत को बाहर निकालने के लिए पेंटिंग का काम करते हैं। मुंह खोल के सांस लेते हैं, बुखारात को निकालने इनको पसीना नहीं आता। जैसे हम यकदम अपने एसी वाले कमरे से निकल के बाहर जाते हैं, टेम्परेचर जिस्म का बढ़ना शुरू होता है तो पसीना आता है। पसीना आने से, स्वेटिंग से हमारा जिस्म ठंडा हो जाता है। परिंदों में ऐसा नहीं होता। जून के महीने में, इवन के जुलाई के अंदर भी ज्यादातर दर्जा हरारत से हम लड़ रहे होते हैं, लेकिन अगस्त में आकर हमें साथ में नमी को भी देखना पड़ता है। बाज़ केसेस में नमी भी ज्यादा होती है, दर्जा हरारत भी ज्यादा होता है। अब जब टेम्परेचर ज्यादा है, परिंदे ने मुंह खोल के बाहर अपनी निकालनी है हीट सारी, लेकिन नमी ज्यादा होने की वजह से बुखारात की फॉर्म में जो हरारत बाहर निकलनी है उसका निकास कम हो जाता है, जिसके नतीजे में परिंदे मजीद ढीले हो जाते हैं, हाँफना शुरू कर देते हैं, बिल्कुल ऐसे ही जैसे कराची में अगस्त के मौसम में सांस लेना मुश्किल हो जाता है। आपने इस मंथ के अंदर सिर्फ टेम्परेचर नहीं देखना, आपने अपने परिंदों को देखना है। अगर आपके परिंदे तेजी से हाँफ रहे हैं, जिस्म को परों से दूर करके बैठे हैं, ज्यादा पानी पी रहे हैं, फीड कम खा रहे हैं, सुस्त बेजान नजर आ रहे हैं, अंडों की पैदावार में या वजन में कमी हो रही है, फर्क आ रहा है, तो ये खतरे की निशानी है। यहाँ हम फिर अच्छे से बर्ड को मैनेज करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं हम कमर्शियल फार्मिंग में कैसे करेंगे, जहां फैन और पैड लगे हुए हैं। इसमें हम 3 चीजों को देखते हैं, वेंटिलेशन को, लिटर की मैनेजमेंट को और तीसरे नंबर पे आ जाती है पानी को। अगर बाहर बारिश हो रही है, बादल हैं, ठंडी हवा चलने से किसी तरह टेम्परेचर डाउन हो गया है, तो बाहर के टेम्परेचर को आपने नहीं देखना, अपने अंदर देखना है। अंदर टेम्परेचर ज्यादा होगा, अंदर आपका बर्ड अमोनिया भी खारिज कर रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड भी खारिज कर रहा है, नमी भी बढ़ रही है। अगर बाहर के टेम्परेचर को देखते हुए आप ये घबरा के पंखे और पैड को कम करने की कोशिश करेंगे कि बाहर से ठंडी हवा आके परिंदा बीमार ना हो जाए, तो अंदर नमी बढ़ेगी, अमोनिया बढ़ेगी, कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ेगी, जिसके नतीजे में फिर सांस के मसाइल, कॉक्सी, नेक्रोटिक एंट्राइटिस, ये मसाइल सारे शुरू हो जाते हैं। लिहाजा मैनेजमेंट का पहला स्टेप, वेंटिलेशन को कम नहीं करना, चाहे बारिश हो रही हो या बाहर ठंडी हवा चल रही है। हम वेंटिलेशन को सिर्फ परिंदे को ठंडा रखने के लिए इस्तेमाल नहीं करते, हमने उसके अंदर जो गैसेस हैं उनको बाहर निकालना होता है, ठंडी फ्रेश हवा अंदर लेके आनी होती है, और हमने ज्यादा नमी को बाहर निकाल के कम नमी वाली हवा अंदर लेके आनी होती है। लिहाजा जब इस तरह का मौसम बने तो वेंटिलेशन को कम करेंगे तो आप अपने बर्ड के साथ जुल्म करेंगे। फिर दूसरी मैनेजमेंट हमने लिटर की करनी है, ड्रिंकर्स जगह जगह लीक ना हो, पानी कहीं वाटर लाइन से ड्रिप ना हो रहा हो, ज्यादा गीला बुरादा है तो उसको बाहर निकालना है, क्योंकि गीला जितना लीटर होगा उतना ही शेड के अंदर नमी बढ़ाएगा, फिर कॉक्सी का और बाकी बीमारियों की वजह बनेगा, अमोनिया ज्यादा बनेगी, सांस के मसले बनेंगे। सेम यही मैनेजमेंट लेयर के केस में है। लेयर की मुर्गी को ब्रॉयलर की निस्बत
टेम्परेचर 24 से 26 डिग्री के दरमियान चाहिए होता है और कम टेम्परेचर चाहिए होता है। और ज़्यादा नमी के ऊपर बर्ड जब हाँफना शुरू करता है तो उसकी गट हेल्थ डिस्टर्ब होती है, फिर अंडे की पैदावार में कमी आ जाती है। फार्मिंग में अगस्त के अंदर मसला सिर्फ आपके बर्ड की बीमारी का या अमवात का नहीं है, आपके बर्ड की पैदावार डिस्टर्ब हो सकती है। ज़्यादा गर्मी, ज़्यादा नमी की वजह से अंडे का छिलका मुतासर हो जाता है, अंडे की प्रोडक्शन में कमी आ जाती है, वज़न में अंडे की कमी आ जाती है। तो पहली निशानी ये होती है कि फीड बर्ड कम खाना शुरू कर देता है, तो आपने यहाँ पे लेयर को भी वैसे ही मैनेज करना है जिस तरह आप ब्रॉयलर को कर रहे हैं। वेंटिलेशन को आपने प्रॉपर रखना है, गीले लिटर से बचाना है, पानी आपने ठंडा इस्तेमाल कराना है और बर्ड को ताज़ा फ्रेश एयर देनी है। बारिश में, बादलों में आपने हवा बंद नहीं करनी। अगस्त के मौसम में दो चीज़ों को और मैनेज करना बड़ा ज़रूरी हो जाता है, एक है पानी, दूसरा है फीड। बारिश का मतलब ये नहीं है कि आपने अपनी मैनेजमेंट को प्रॉपर रखा हुआ है शेड के अंदर। अगर पानी कंटामिनेट हो गया, बारिश के पानी के साथ वो गदला हो गया, आलूदा हो गया, बर्ड्स में बीमारियां आ जाएंगी। इसी तरह ज़्यादा नमी बढ़ने से अगर फीड के अंदर केक्स बन गए हैं, फंगस लग गई है, उसमें गुठलियां बन गई हैं, कीड़े उसके अंदर आ गए हैं, तब भी आपके बर्ड में टॉक्सिसिटी का इशू और बाकी बीमारियां, कीड़े जो मकोड़े हैं, ये इकोलाई साल्मोनेला को एक बर्ड से दूसरे बर्ड में फैलाने का सबब बनते हैं, बीमारियां फैलेंगी। लिहाजा आपने बारिश में, नमी में, अगस्त के अंदर ये बात श्योर करनी है कि आपके ड्रिंकर्स, जो टैंक आपने ऊपर रखा है वो ढका हुआ है, बारिश के पानी के साथ मसला तो नहीं कर रहा। पानी साफ होने का मतलब कतई नहीं है कि उसमें जरासीम नहीं है, क्योंकि वो हमें हमारी आंख से नज़र नहीं आते, लिहाजा पानी का टेस्ट कराना ज़रूरी है। इसी तरह फीड अगर गंदी हो गई है, फंगस लगी हुई है, तो चेंज करके फ्रेश फीड को इस्तेमाल करें, स्टोरेज को बेहतर रखें। अब हम बैकयार्ड पोल्ट्री की बात करें। घरेलू माने पे आपने बर्ड्स को रखा, अपना जरिया माश बनाया, शौक के लिए परिंदे रखे हैं। बारिश में अक्सर घरों के अंदर कीचड़ हो जाता है, पानी खड़ा हो जाता है, छत पे पानी खड़ा हो जाता है, मच्छर बनने के चांसेस बन जाते हैं, जिससे फाउल पॉक्स का इशू बनता है। कीचड़ हो जाएगा, जगह गीली हो जाएगी तो कॉक्सी का मसला बनेगा, खूनी पैचेस आएंगे। फीड अगर ख़राब हो जाती है, नमी हो जाती है, तो टॉक्सिन का इशू बनेगा। बर्ड गीला होकर अगर डायरेक्ट बारिश का पानी अंदर आ गया है तो उसमें बीमारी आ सकती है, उसको बुखार हो सकता है, अमवात में इजाफा हो सकता है। हम घरेलू माने के ऊपर हवा का बिल्कुल मैनेजमेंट नहीं करते। खुडे को 3 तरफ से बंद किया होता है और एक तरफ उसके आने और जाने का जो रास्ता है सिर्फ वही ओपन होता है। इस तरह से क्रॉस वेंटिलेशन नहीं हो पाती, खुडे के अंदर नमी जमा होना शुरू हो जाती है, अमोनिया जमा होती है, गैसेस जमा होती हैं, फिर सांस के मसाइल बनते हैं। फिर हम जब भी ट्रीटमेंट बता रहे होते हैं, हमें आगे से यही बताया जाता है कि ये भी काम नहीं कर रही, ये भी काम नहीं कर रही, ये भी काम नहीं कर रही। और जब हम उसकी मैनेजमेंट को देखते हैं तो फिर हमें पता चलता है कि मैनेजमेंट अच्छी नहीं हो रही। बर्ड 24 घंटे में से 12 घंटे तो वो खुडे के अंदर रहता है, जहाँ पे ऑलरेडी बहुत गैसेस बनी हुई हैं, बीमारी उसके अंदर है, बार बार इन्फेक्शन हो रही होती है। लिहाजा बारिश के मौसम में पानी की आलूदगी से बचाना है, कीचड़ से बचाना है। डायरेक्ट बारिश ना आपके बर्ड को तंग करे, उस चीज़ से आपने उसका ख्याल रखना है। हवादार जगह पे रखना है आपके परिंदे को। सेम यही चीज़ जब हम कबूतरों की तरफ आते हैं, कबूतर फार्मिंग में थोड़ा सा लॉफ्ट बेहतर हो जाती हैं, वेल डिज़ाइंड होती हैं, वेंटिलेशंस के लिए एग्जॉस्ट लगे होते हैं। फिर भी आपने क्या करना है, फर्श को खुश रखना है, घोंसलों को गीला नहीं होने देना, गीली बीट को जमा नहीं होने देना, बकायदगी पानी के दाने के बर्तन बाकायदगी से साफ करने हैं, दाने को नमी से बचाना है। अगर कोई कबूतर आपका पर फैला के बैठा है, दाना और पानी कम कर गया है और उसकी बीट गैर मामूली है, सांस लेने में दुश्वारी हो रही है, उसका वजन कम हो रहा है, तो मौसम के असर को सिर्फ नहीं देखना, ये भी पॉसिबल है कि उसमें कोई बीमारी चल रही हो। कंसल्ट करें और उसका ट्रीटमेंट कराएं। सेम पैरट्स यानी तोते और दूसरे जो पालतू परिंदे हैं, उनके केस में भी अक्सर जब बारिश होने लगती है तो उनको ऐसी जगह शिफ्ट कर दिया जाता है जहां बिल्कुल हवा नहीं होती। हवा बंद नहीं करनी, बारिश के मौसम में आपने हवा बंद नहीं करनी। बाहर बारिश हो रही हो, नमी बढ़ेगी, अंदर भी अमोनिया बढ़ना शुरू हो जाएगी, नमी बढ़ना शुरू हो जाएगी। हमने ताज़ा हवा देनी होती है। मैं पहले बता चुका हूँ, वेंटिलेशन का मकसद ये नहीं होता कि बर्ड का सिर्फ टेम्परेचर डाउन करना है, हमने उसको फ्रेश हवा, ऑक्सीजन देनी होती है और गंदी गैसेस को बाहर निकालना होता है। बारिश के मौसम में अगस्त के अंदर 3 चीज़ें और हैं जो आपके परिंदों को तंग करती हैं, मक्खियाँ, मच्छर, चूहे। ये तीनों ही परिंदों में बीमारियां फैलाने का सबब बनते हैं। डॉक्टर कामरान का फार्मूला ये है इस वीडियो के मुताबिक कि आप जब बारिश में गुजर रहे हैं
تو بارش کے بعد 10 سے 15 منٹ آپ نے اپنے شیڈ کو لافٹ کو وزٹ کرنا ہے. آپ نے دیکھنا ہے کہیں پہ برادہ گیلا تو نہیں ہوا, ڈائریکٹ بارش اندر تو نہیں آئی, کوئی برتن گرنے سے یا بارش کے پانی سے کیچڑ تو نہیں بن رہا, برتن پانی کے گندے تو نہیں ہو گئے, فیڈ کنٹامینیٹ یعنی گندی تو نہیں ہو گئی, شیڈ کے اندر امونیا کتنی بن رہی ہے, پرندے ہانپ تو نہیں رہے, ڈھیلے ہو کے تو نہیں بیٹھ گئے. پھر آپ نے ٹینک کو دیکھنا ہے کہ ٹینک ڈھکا ہوا تھا, کہیں بارش کا پانی اس کے ساتھ مل تو نہیں گیا, پانی آلودہ تو نہیں ہو گیا. فیڈ کو دیکھنا ہے کہ فیڈ گیلی تو نہیں ہوئی. اور بارش کے بعد کمرشل فارمنگ ہو یا گھریلو پیمانے پہ آپ ریکارڈ رکھیں کہ کل کتنی پروڈکشن تھی انڈوں کی, آج کتنی ہے, کل برڈ نے کتنی فیڈ کھائی تھی, آج کتنی کھا رہا ہے, کل پرندے کتنے اموات میں آئے تھے, آج کتنے آئے ہیں. ان چیزوں کو آپ نے مینج کرنا ہے. آخر میں ایک بات ذہن میں رکھیں, درجہ حرارت, نمی, وینٹیلیشن, برادہ, پانی اور فیڈ, یہ ساری چیزیں آپس میں کنیکٹڈ ہیں. ہزاروں پرندے آپ کے پاس ہیں یا ایک برڈ آپ کے پاس ہے, مینجمنٹ ویسے ہی کرنی پڑے گی جیسے آپ ایک کی کرتے ہیں یا ہزاروں کی کریں گے. لہٰذا اس ویڈیو کو فالو کریں, زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں, اور امید ہے آپ کو اس سے بینیفٹ ہوگا. لائک کے بٹن کو چھوئیں, چینل کو سبسکرائب کریں. کمرشل پولٹری فارمنگ پرچیز کرنے کے لیے آپ PR مینیجر کو رابطہ کریں گے. ابھی بھی اس کے اوپر 30% آف ہم نے رکھا ہوا ہے, صرف اس لیے کیونکہ لوگ کہتے ہیں بک مہنگی ہے, تو ہم تھوڑا سا آف لگا کے اپنا جو خرچہ ہے اس کو بڑھا رہے ہیں, لیکن آپ کو بینیفٹ دینے کے لیے کر رہے ہیں. اگر آپ کمرشل پولٹری فارمنگ کے اوپر میرا کورس لینا چاہتے ہیں تو آپ اس QR کوڈ کو اسکین کریں گے یا آپ یہاں پہ رابطہ کر سکتے ہیں PR مینیجر کو. دعا میں یاد رکھیے گا. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.